ये जी प्लाटीनियम ब्लॉक वाला राउंड अबाउट है, जो फोर्थ राउंड अबाउट से सीधा प्लाटीनियम में आता है। और अब मैं आपको प्लाटीनियम का आज की सूरत हाल दिखाता हूँ कि प्लाटीनियम का कल तक तो पानी नहीं निकला था वहाँ से। आज मेरा ख्याल है पानी वहाँ निकल गया होगा, रोड्स वगैरह क्लियर हो रहे हैं। तो अब आपको दिखाते हैं कि प्लाटीनियम की क्या कंडीशन है इस वक्त। ये हम प्लाटीनियम ब्लॉक की तरफ जा रहे हैं। बहुत से ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो हैं वो भी मुझे कॉल्स कर रहे हैं कि हमें बताएं, हमारा प्लाटीनियम में घर है, हमें दिखाएं वहाँ पे क्या कंडीशन है। ये देखें जी, ये पानी निकाला जा रहा है इधर से, जो खाली प्लॉट हैं। काफ़ी फैमिलीज प्लाटीनियम वाली इधर आई हुई हैं। ये प्लाटीनियम की हम स्टार्ट की नंबरिंग में हैं, 100 200 की नंबरिंग में। यहाँ पे अभी आगे रोड बंद है। सोसाइटी यहाँ से पानी निकाल रही है अपने प्लॉटों से। ये देखो, चलो पीछे करो, डायमंड्स की तरफ से जाते हैं हम। ये महकमा जंगलात की जगह, जंगल है सरकारी, इसकी तरफ पानी निकल रहा है। ये बशारत भट्टी साहब हैं, इनका भी प्लाटीनियम में 3-4 घर थे और वो ज़ेरे आब आ गए हैं। भट्टी साहब क्या कहते हैं आप? भाई नुकसान दे रहे हैं सोसाइटी वाले। अच्छा, ठीक है, तो वो टैंकी वाले ऑफिस बैठे हुए हैं, मैं अभी उधर भी आ रहा हूँ। तो उनसे बात की है, वो कह रहे हैं अलहदा कमेटी बन रही है उसकी, जो घरों का नुकसान हुआ है। मैं अपना नोट करवाया है उधर नुकसान, तो वो कह रहे हैं जी आपको मिलेगा नुकसान जो भी हुआ है। और जिन घरों की सफाई नहीं हुई वो सफाई वाले भी दे रहे हैं उधर टोकन के साथ। सब घरों की बारी आ रही है तो सफाई भी वो खुद ही करेंगे घरों की। लिहाजा जिसकी कोई नहीं सफाई करने वाला वो उनके पास चला जाए और उधर वो आपको देंगे बंदे सफाई वाले। बस तो आपके कितने घर थे आप? हमारे भाई 4 घर थे। एक ये प्लाटीनम की ये वाली है, 400 वाली सीरियल में है, 433 नंबर। और एक 821 है प्लाटीनियम में। और दूसरा है 1186 प्लाटीनियम। और चौथा घर है डायमंड में, 251। जी इन सब में पानी आया है। डायमंड वालों में आया तकरीबन 1.5 फुट, और ये जो प्लाटीनियम वाले हैं इनमें आया 4-4 फुट पानी है। हाँ घरों से निकल गया, रोड भी साफ़ हो गए हैं सारे, घर भी साफ़ हो गए हैं। अब जो बाकी नुकसान रहता है वो दे रहे हैं। नहीं नहीं भाईजान, हर जगह पे पानी आया है। पूरे लाहौर में पानी आया है, ठीक है, बदामी बाग पानी आया है, शदरे में आया पानी। तो ये पार्क, थीम पार्क आप देखिए, उनकी ना डबल स्टोरी घर बने हुए हैं वहाँ पे। वो डबल स्टोरी जो है वो मुकम्मल डूब चुकी है। ठीक है, इधर तो फिर भी 3-3 फुट 4-4 फुट पानी आया है। हाँ जी, वो भी ये तकरीबन 24 घंटे रहा है पानी, 24 घंटे के अंदर अंदर निकल गया जी। क्या आप मैसेज देना चाहते हैं जो जिन लोगों में यहाँ पे जा रहे हैं? भाईजान देखें, हौसला करें, कुछ नहीं होता। नुकसान हुआ है, अल्लाह की तरफ से आया, ये आफत आई है।